Go. बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तातिब जालिब भयंकर हेब ग्रीष्म प्रभाव आगामी 4 दिन जाए प्रचंड खरा सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने चैनल नुआ वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज ग्रीष्म प्रभाव प्रकोप आहरी भयंकर हेब 4 दिन जाए प्रचंडतर हेब ग्रीष्म प्रभाव आज एवं आसंता काली 45 डिग्री सेल्सियस डेईजिव दिन तापमात्रा अविरत निया वर्षा लगी राति मिलिब नहीं आश्वस्ति ततला हावा प्रभावित हेब एमती भयानक सतर्क घंटी बजाई पाणीपाग विभाग तेज आज बारिपदा बलांगीर टिटलागढ़ मालकानगिरी नयगढ़ और बौद्ध में ताती 43 डिग्री छुई जाइए आसंता काली टिटलागढ़ बौद्ध और झारसुगुड़ा में ताती 50 डिग्री छुईवा सहित ततला अंचल पलटिब सोनपुर मालकानगिरी और बारिपदा में ताती 84 डिग्री छुईब भुवनेश्वर समेत उपकूल ओडिशा रे भी प्रचंड ताती और ग्रीष्म लहरी रहिबो आसंता काली एवं परदिन मालकानगिरी अनुगुल बौद्ध नयगढ़ बलांगीर झारसुगुड़ा और भवानीपाटना रे ताती 50 डिग्री छुईब बारिपदा नुआपड़ा सोनपुर 44 छुईब 21-22 तारिख भी ताती कमिबार संभावना दिशुनी सेमिति जलिब सेपरी केन्दुझर मयूरभंज भद्रक बालेश्वर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी कटक खोर्धा ढेंकानाल जाजपुर नयगढ़ कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी अनुगुल और बौद्ध में ग्रीष्म प्रभाव रहीपे तेबे उपकूल ओडिशार सबु स्थान में असंभाल ताती और गुड़ुगुड़ी रही पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि आज और आसंता काली भी उपकूल ओडिशा अभ्यंतरीण और दक्षिण ओडिशा रे ग्रीष्म प्रभाव लगी रहिबो।